हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। सो दोस्तों, आज हम 12 इंच की टेस्टिंग करने वाले हैं। 12 इंच का साउंड है जो उसकी टेस्टिंग करने वाले हैं। तो जो कि हमारा वाला साउंड है, मतलब डबल स्पीकर का, उसी का टेस्टिंग करने वाले हैं अपने 408 एम्पलीफायर से। ठीक है, तो आज तगड़ी टेस्टिंग होने वाली। तो आप लोग वीडियो को लाइक कर देना दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना, और दोस्तों हेडफोन जरूर लगाना ताकि आपको साउंड टेस्टिंग का पता चले। ठीक है, तो चलिए आप लोगों को सुनाता हूँ टेस्टिंग। आप लोग बताना कमेंट में कैसे टेस्टिंग लगी। काफ़ी देर मतलब आज मैं काफ़ी दिन बाद उस साउंड की टेस्टिंग करने वाला हूँ। तो आप लोग बताना टेस्टिंग कैसी लगी। ठीक है, चलिए आप लोग दिखाता हूँ, फिर आप लोग बताना कैसी लगी। ठीक, तो चलिए आप लोग दिखाता हूँ। सो दोस्तों देखिए, ये रहा हमारा सेटअप जो कि 12 इंच का टॉप रखा हुआ है, और दोस्तों इसकी ऊपर वाली एम्पलीफायर जो कि ये वाली है। ठीक है, जिसको हमने बनाया था। तो दोस्तों जो लोग इसकी वीडियो नहीं देखे हैं वो लोग चैनल पर जाकर देख सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर कौन सा सामान लगा है और मैंने इसको कैसे कैसे बनाया। ठीक है, और दोस्तों इसकी भी टेस्टिंग हमारे चैनल पर काफ़ी सारी पड़ी है, और इसको मैंने कैसे बनाया था, कैसे इसका वॉलपेपर चेंज किया था, इसकी भी टेस्टिंग है और वीडियो है इसकी। ठीक है, चाहे तो आप लोग देख सकते हैं। जो लोग नहीं देखे हैं इसकी वीडियो और इसकी, तो देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में हम आज टेस्टिंग ही बस करने वाले हैं। ठीक है, 12 इंच का काफ़ी दिन से इसकी टेस्टिंग नहीं किए थे, तो ये वाले एम्पलीफायर से हम इसको टेस्ट करने वाले हैं। तो कमेंट बताना इसकी टेस्टिंग कैसी लगी। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाली है, तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना दोस्तों। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ साउंड। आप लोग बताना कि साउंड टेस्टिंग कैसी लगी दोस्तों। ठीक है, और हेडफोन का ज़रूर यूज करना ताकि आपको बेस और साउंड क्वालिटी का पता चलेगा। ऐसे ही मतलब स्पीकर में पता नहीं चलेगा कि आप लोग को बेस कैसा आ रहा है या आवाज़। ठीक है, फ़ोन के स्पीकर से नहीं पता चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसको चालू करते हैं एम्पलीफायर। ये देखिए दोस्तों, लाइट आ गया और ब्लूटूथ नाम भी बोला। ये देखिए कनेक्ट भी हो गया। ठीक है, तो चलिए अब सॉन्ग स्टार्ट करते हैं। अब आप लोग बताना कि साउंड टेस्टिंग कैसी लगी। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले। तो दोस्तों आप लोग बताइए इसकी टेस्टिंग कैसी लग रही है। ठीक है, काफ़ी तगड़ा बेस आ रहा है। आप लोग कमेंट बताते जाना। ठीक है दोस्तों, बीच बीच में मैं आपको बताते जा रहा हूँ कि मतलब टेस्टिंग आप लोगों को कैसी लगी। ठीक है, बताने ज़रूर। और दोस्तों काफ़ी तगड़ा साउंड आ रहा है। चलिए दूसरा सॉन्ग स्टार्ट करते हैं।
Mona Dixit. तो दोस्तों टेस्टिंग कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना दोस्तों। काफ़ी ज़बरदस्त टेस्टिंग हुई, काफ़ी तगड़ा बेस आ रहा था। आप लोग बताना कमेंट में कैसा लगा टेस्टिंग आप लोगों को, ठीक है। अगर आप लोग हेडफोन लगा कर सुने होंगे तो आपको बेस का पता चला होगा, काफ़ी तगड़ा बेस आ रहा था, ठीक है दोस्तों। तो और दोस्तों जो लोग इस एम्पलीफायर की वीडियो नहीं देखे इसको भी देख लेना, जो मतलब देखना चाहो तो। जो लोग मतलब नहीं देखे हैं इसकी वो कैबिनेट की वीडियो मैंने बनाया है और इसको असेंबल मैंने क्या क्या सामान लगा है वो उसकी सब वीडियो देख लेना अगर आप लोग चाहो तो। और दोस्तों इसको भी मैंने जैसे जैसे बनाया उसकी सब वीडियो पड़ी है मेरे चैनल पर, जाकर देख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो अगर वीडियो पसंद आए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना दोस्तों, ठीक है, अपने किसी दोस्त को, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।